बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना बात्या प्रभाव आज एवं आसंता काली एसबू जिले में झड़ वर्षा आज राति वर्षा पवन वज्रपात नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुंत नरसिमा क्रिएशन स्पेशल तेबे यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो आपण मैंने जानीपर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यंत देखु ता पूर्व ए वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक वीडियो को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल में नुआ वीडियो देखुं पूर्व केबी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज आज और आसंता काली राज्यर केतक जिले में बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सह झड़ वर्षा आशंका रही एने एसआरसी पक्षर जिलापाल मानक सूचित करा आवश्यक पदक्षेप नेमा कहुई। तेज आज मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति नवरंगपुर नुआपड़ा कलाहांडी सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर अनुगुल और ढेंकानाल जिले में झड़ वर्षा होबार संभावना रही। सेहीपरि आसंता काली उत्तर उपकूल ओडिशार केतक जिले में वज्रपात बिजुली घड़घड़ी सह पवन बहिबार संभावना रही। तेबे मयूरभंज नवरंगपुर कोरापुट कलाहांडी कंधमाल रायगड़ा बौद्ध अनुगुल ढेंकानाल और अन्य केतक स्थान में झड़ वर्षार संभावना रही। पानीपाग विभाग प्राक आकलन आधार में एसआरसी प्रदीप जेना एसबू जिलार जिलापाल मानक अवगत कराइबा सह आवश्यक पदक्षेप और सतर्कता अवलंबन करने को कहुई। तेज आज राति वर्षा बढ़ बोली सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे सतर्क रुहंतु एवं सावधान रुहंतु। एसबू जिला व्यतीत बाकी सबु स्थान में पाग मुख्यतः स्वाभाविक रहिबा सह तापमात्रा बढ़िबार संभावना रही। तेबे वर्षा परे पुणी आगक आसुची निया वर्षा। तेबे पानीपाग को नहीं एथिला बर्तमान डिटेल्स इनफर्मेशन आगक अधिक डिटेल्स इनफर्मेशन पई हमरो चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी को नवा वीडियो रे से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।